And in this pathway, we have actually started with the pathways that are involved in signal-induced protein cleavage. Actually, before this, there was no cleavage in the pathway, but now these are the pathways that there are some cleavage involved. And but before, okay, अभी आ रही आवाज? सर आपकी आवाज कट रही है. ठीक है, अभी आ रही है? जी. अभी भी कट रही है आवाज? नहीं, अब ठीक है. ओके, सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ बेसिकली पाथवेज. द फर्स्ट वन इज रिवर्सिबल पाथवे, वेयर द इज एक्टिवेशन ऑफ द पाथवे इज इंपॉर्टेंट. द सेम इंपॉर्टेंस इज फॉर द इनएक्टिवेशन ऑफ द पाथवे. But there are certain pathways that cannot be inactivated because there is some proteolytic cleavage involved, and those pathways cannot be reversed back, like NF-kappa-B pathway and the Notch delta pathway, and we will be talking about these two in today's work. So this is the pathway we have covered in the previous previous lecture. Like if you can see, when tumor necrosis factor alpha are interleukin 1, these ligands come to the receptor, they bind there, and the receptor is activating the same, the different types of receptors, they are activating the same. फिर कट रही है आवाज. ना अगर नकल बैठी और मैं करता चल दूंगा. So there will be a protein known as TAK1. They will be activated with the receptor, and this TAK1 will then activate I-kappa-B kinase. This is actually kinase. This is the central point for all the receptor and different mechanisms. They converge on this I-kappa-B kinase, and similarly, like ionizing radiation and other stress signals, they come and converge on this protein, I-kappa-B kinase. This kinase will then phosphorylate the inhibitor of this NF-kappa-B, and that is I-kappa-B alpha. When phosphorylating this I-kappa-B alpha, this will be recognized by E3 ligase. And when E3 ligase bind there, This will bind polyubiquitins to this I-kappa-B to be recognized by proteasomal degradation pathways. When proteasomes identify this protein, it will bind there, it will proteolyze this protein, and now this NF-kappa-B is free, and its nuclear localization signal will be exposed to be transported to the nucleus, and there in the nucleus, it induces different transcription of certain target genes. So when it transcribes different genes, so and there it will be transcribing different genes, including one of its gene like I-kappa-B alpha, and that I-kappa-B alpha is a negative, it will work as a negative feedback loop, and it will again inactivate the same pathway. So basically, this NF-kappa-B is a master regulator, but before going there, we should know that NF-kappa-B, the name NF-kappa-B is, that this was originally discovered on the basis of transcription activation of gene encoding the kappa light chain of antibodies. So this kappa is derived from the light chain of antibodies. You already know immunoglobulins, no? In B cells, and this NF-kappa-B is now thought to be the master transcription regulator of the immune system, because it is not responsible for only the antibodies like part of the immune system. It has many roles, like we will be discussing later on. So although flies, like, they do not have antibodies, they do have NF-kappa-B even. And the homolog of NF-kappa-B, homolog in Drosophila, that mediate the immune response of bacteria
to bacteria and viral infection. So when there is bacteria or viral infection in these flies, NF-kappa-B pathway, this activate and this plays the role against these infections. Similarly, it has other responses like anti-apoptotic pathway. It has role in anti-apoptotic pathways. So NF-kappa-B is rapidly activated in mammalian immune systems in response to infection. So it has role in response to infection, inflammation, and many, many other stressful situations like ionizing radiation. So if you can see in this diagram as well, when there are ionizing radiations, when there are stress signals like TNF-alpha, IL-1, so there is inflammation, inflammatory signals, so they will activate the same I-kappa-B kinase, and this is activating this NF-kappa-B. So coming to the point, like it is also activated by so-called inflammatory cytokines, such like tumor necrosis factor alpha, interleukin-1, which are released by the nearby cells in response to infection. And this is what you can see. They activate TAK1. And when this activate that, the two subunit of the heterodimeric, so this is the heterodimeric, the NF-kappa-B is actually heterodimeric. One of the component is the P65 and the other one is P50. They bind together with homology at their N-terminal region for their dimerization. So this is required for the dimerization and binding of the DNA. So it will then bind the DNA as well, the N-terminal region of the two heterodimers of NF-kappa-B. So this, in the resting cells, NF-kappa-B is sequestered in an inactive state in the cytosol. So it is inactive and it is present in the cytosol. How it is activated? It will be activated. It will be inactivated by I-kappa-B beta. So this is inhibitor for this protein. So a single molecule of I-kappa-B bind to the N-terminal of each subunit and it will mask the nuclear localization signal. And after that, a protein kinase complex termed as I-kappa-B kinase is the point of convergence for all of the extracellular signals that activate NF-kappa-B. So this is the point where this NF-kappa-B is activated. Within minutes of stimulation, I-kappa-B kinase become activated and phosphorylate two N-terminal serine residues on I-kappa-B. After that, what will happen? An E3 ubiquitin ligase, this E3, you can see this in red color. So E3 ubiquitin ligase, it will identify the phosphorylated residue on I-kappa-B alpha, and it will bind there. And now this is the job of E3 ubiquitin ligase. And it will polyubiquitinate I-kappa-B. So polyubiquitination will occur, and this polyubiquitination is responsible for the degradation by a protease. So after that, protease will come and it will degrade this inhibitor. And after degradation of the inhibitor, the NF-kappa-B will be activated. So this is the pathway. Actually, how this I-kappa-B inhibitor, actually how this inhibit and how this degrade the inhibitor. So in this diagram, this you can see the E1 has been shown, E2 has been shown, and E3 has been shown. You can see that E1 is actually E1 do. This is an enzyme that activate ubiquitin. It will bind to the carboxyl group of the ubiquitin. You can see that. And after that, there will be E2 ubiquitin, ubiquitin conjugate enzyme, and it will transfer this ubiquitin to E2. E1 will transfer ubiquitin to E2. It's conjugating enzyme. So E2 is the ubiquitin conjugating enzyme. You can see this.
So after that, when this conjugating enzyme is bound, then it will bind to E3 ubiquitin. And actually E3 ubiquitin is a ubiquitin ligase. It will ligate the ubiquitin to the N-terminal lysine residue of the target protein. So it will bind the ubiquitin it will bind to the NH2 NH2 group of the target lysine group of the target protein. So once one ubiquitin has been ligated to the protein, and this will occur several times by adding more and more ubiquitins, means n number of ubiquitin. When there are more number of ubiquitins, means the protein is poly ubiquitinated. There is a protein known as proteasome. This proteasome is the structure has been drawn, and that this structure is just like a cape, a core region, and the cape. So this is a protein where it takes the protein which is polyubiquitinated into its lumen, the core, and it proteolyzes that protein. And here you can see the proteasome digests this protein, and this proteasomal degradation of IKB will occur in the core of this proteasome. And after degradation of IKB, this NF-kappa-B will be free, and now it will act as an active protein, and it will go into the nucleus and will activate certain transcription factors. So, So now what will happen? Okay, so despite the अच्छा इसकी समझ आ गई ये पूरी क्लास को yes sir कोई बता सकता है क्या ये अबीरा can you describe Abdul Hanan. Assalamu alaikum sir. Assalamualaikum. ये थोड़ा सा बता दें है क्या? चलिए अच्छा हुआ आपका माइक ठीक हो गया. सर मैं तो अभी नमाज पढ़ के आया हूँ अभी ध्यान नहीं हूँ. मैं थोड़ा सा देख लूँ. Okay कोई और डिस्क्राइब कर दें. सर मैं भी देख के भी बताती हूँ आपको. अच्छा कोई और Rafia Javed. Aapka mic bhi nahi hai. Aisha Anwar. Yes, sir. Ji ji, ye bata dein hai kya proteasomal degradation ye pathway mein hai kya? Sir, isme ye bataya hua hai ki wo uski degradation kaise hoti hai. तो E1 जो है वो एक्टिवेट हो जाता है जब वो एक्टिवेट होता है तो वो यूबिक्विटिन को जो है वो ट्रांसफर करता है टू E2 E1 जो है वो यूबिक्विटिन को एक्टिवेट कर देता है वो एक्टिवेट हाँ बिल्कुल यूबिक्विटिन मौजूद होते हैं लेकिन E1 जब तक नहीं आएगा यूबिक्विटिन विल नॉट बी एक्टिवेटेड अटैच हो जाता जब अटैच होता है तो फिर वो एक्टिवेट होता है बिल्कुल ठीक है चलो आगे फिर वो जो है वो E1 जो है वो उस यूबिक्विटिन मॉलिक्यूल को जो है वो E2 को ट्रांसफर करता है और उसके लिए जो है वो E2 को देता है फिर E2 से जो है वो फिर यूबिक्विटिन लाइगेज जो है जो E3 है वो ट्रांसफर करती है यूबिक्विटिन को जो साइड चेन है वहां पर बिल्कुल ठीक है इस तरह जो ये चेन मॉलिक्यूल चेन में चला जाता है ये फिर ये
नहीं, लाइगेज जो है फिर क्या करता है, यहां से मुझे हाँ लाइगेज जी जी सर, वो इसको E2 में भेज ओके सो लाइगेज E3 से लाइगेज यूबीक्विटिन लाइगेज E3 है ना, वो E2 में भेज देता है। नहीं E2 जो है उसके बाद यूबीक्विटिन लाइगेज E3 एक्चुअली यूबीक्विटिन लाइगेज है, उसने क्या करना है, उसने क्या करना है, उसने E2 को रिप्लेस करना है और उसको बाइंड करवाना है विद द NH2, NH2 टर्मिनल जो है, NH2 रेजिड्यू, NH2 जो फंक्शनल ग्रुप है उसके साथ बाइंड करना है, लेकिन किस अमीनो एसिड के NH2 के साथ, लाइसिन के NH2 के साथ। तो ये लाइसिन रेजिड्यू ढूंढेगा इसमें, मतलब जब उसके NH2 जो फंक्शनल ग्रुप है उसके साथ बाइंड करवाएगा टारगेट प्रोटीन में, तो टारगेट प्रोटीन में ये लाइसिन रेजिड्यू को ढूंढेगा, उसके NH2 के साथ बाइंड करवाएगा। जी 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 जेनिफर सर, मुझे ये बात बताइएगा जब ये स्टेप टू से स्टेप थ्री में ट्रांसफर हो रहा है, यही जहाँ पे अभी आपका एरो था जहाँ से NH2 के साथ अटैचमेंट होनी, यहाँ से वो E2 को डिलीट करवा के तो कार्बन चेन का अटैच करवा देगा NH2 के साथ। बिल्कुल एग्जैक्टली एग्जैक्टली, देखें ये कार्बन ग्रुप को, ये कार्बोक्सिल ग्रुप को ये ऐड करवाएगा NH2 के साथ। ठीक है, तो एक यूबीक्विटिन जब अटैच हो गया उसके बाद दूसरा यूबीक्विटिन आएगा एंड सो ऑन, इस तरह ये चेन बनता जाएगा। तो ये लाइगेज कर रहा है ना, यूबीक्विटिन लाइगेज कर रहा है। बिल्कुल, अब यहाँ पे शो करवाया गया था ना, यहाँ पे अगर हम देख लें, ये देखें ये यूबीक्विटिन लाइगेज जो है, जी जी ये देखें इसमें इस डायग्राम में ये रेड कलर का है जो लाइगेज दिखाया गया है। हाँ, तो ये लाइगेज क्या करेगा, ये एक्चुअली पॉली यूबीक्विटिन एड कर देगा। देखिए अगर ये फॉस्फेट ग्रुप्स हैं, फॉस्फेट ग्रुप को कुछ सर, ये पॉली यूबीक्विटिन्स जो है ये प्रोटियोसोम का इस यहाँ पे फिर क्या फंक्शन आता है जब ये हमारे पास यूबीक्विटिन की चेन आ जाती है तो? हाँ, तो जब पॉली यूबीक्विटिन आ जाते हैं एक प्रोटीन के साथ, जब पॉली यूबीक्विटिन अटैच हो, सो ये इंडिकेशन है सेल के लिए कि वो प्रोटीन जो है दैट इज आउटडेटेड, उस प्रोटीन को डिग्रेड होना है। ठीक है, तो फिर प्रोटियोसोम ने आना है और उस प्रोटीन को प्रोटियोसोम फिर उसको डिग्रेड कराएगा। हाँ, फिर ये प्रोटियोसोम का स्ट्रक्चर दिखाया गया है, ये होलो स्ट्रक्चर होता है, इसमें ये इनगल्फ कर देता है प्रोटीन को और इसके जो येलो कलर है कोर, इसके अंदर जाके ये डिग्रेडेशन होनी है फिर। समझ आ गई है? तो ये नॉर्मल डिग्रेडेशन ऑफ प्रोटीन्स इसी तरह होती है। ठीक है, and this is actually proteasomal degradation. पूरी क्लास को समझ आ गई है? Yes sir. Yes sir. ठीक है, that's good. हाँ जी सर. So चलिए, अच्छा हुआ इरम की आवाज सुन ली। इरम सर, ये B जो है वो proteasome दिखाया है। आयशा अनवर आप क्या कह रही हैं? सर ये जो पीछे वो डायग्राम दोबारा खोल लें एक बार। जी जी, ये डायग्राम ना, ये सर ये जो बी फिगर है, ये जो कैप और कोर ये दिखाया हुआ है, ये प्रोटियोसोम दिखाया हुआ है। व्हिच बी? बी कहाँ पे है? हाँ ये वाला, हाँ हाँ ब्लैक कलर में, बिल्कुल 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 बिल्कुल, ये प्रोटियोसोम दिखाया गया है। इसका एक, इसके दोनों साइड पे कैप रीजन है और दरमियान में कोर है। ये होलो स्ट्रक्चर होता है, इसमें इस कैप रीजन के थ्रू जो टैग प्रोटीन होते हैं जिसमें जिसके साथ पॉली यूबीक्विटिन अटैच होते हैं, ये उसको इनगल्फ कर देता है। इनगल्फ करके ये कोर रीजन में आता है और वहां पे प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन होती है, प्रोटियोसोम उस प्रोटीन को डिग्रेड कर देता है, स्मॉल स्मॉल पीसेस में, पेप्टाइड्स में डिवाइड कर देता है। ठीक ठीक okay, and after that despite its activation the proteolysis ki wajah se activation hogi na, nf kappa b activate hoga, signaling eventually is turned off by negative feedback loop. So ye nf kappa b jab ek dafa activate ho jata hai, it will go into the nucleus, ye negative feedback loop piece ka hota hai, isko dobara bhi inactive karwaya jata hai. Inactive kis tarah hoga? One of the genes whose transcription is immediately induced by NF-kappa B
encodes is IKB, and the resulting increased level of IKB protein bind active NFKB in the nucleus and return it to the cytosol. इसका ये मतलब हुआ कि अगर हम इस पाथवे में देख लें, यहाँ पे जब NFKB एक्टिवेट हो जाते हैं, ये जब न्यूक्लियस में आता है तो वहां पे क्या होता है, बहुत सारे जीन्स को ये एक्टिवेट कर देता है. एक टाइप ऑफ जीन जो है दैट इज वो रिस्पॉन्सिबल है IKB के लिए. IKB भी उस पे प्रोड्यूस होना शुरू हो जाते हैं. जब IKB प्रोड्यूस होना शुरू हो जाते हैं, सेल में बहुत ज्यादा IKB आ जाते हैं, और ये एक्चुअली इनहिबिटर है NFKB के लिए. ये IKB न्यूक्लियस में आके इसके साथ बाइंड करके इसको इनएक्टिवेट करके ये इसको बाहर वापस ले आते हैं इन द साइटोसोल. इसकी समझ आ गई है? तो दिस इज अ नेगेटिव फीडबैक लूप ऑफ दिस NFKB एज वेल, क्योंकि किसी चीज ने इसको इनएक्टिवेट भी करना, इसी तरह ये इनएक्टिवेट भी होता है दोबारा. समझ आ रही है सर? मुझे नहीं आई समझ सर. ओके सो नो वरीज इसी तरह है कि देखें, नॉर्मली ये सेल के अंदर NFKB किस तरह मौजूद होता है. इसके दो सब यूनिट्स होते हैं, एक P65 दूसरा P50. इसका एक इनहिबिटर होता है जो इसको इनहिबिट किए रखता है, एंड दैट इज IKB अल्फा. IKB विल कीप इनहिबिटिंग दिस NFKB. ठीक है, व्हेन दिस इज एक्टिवेटेड थ्रू द पाथवे, जब ये एक्टिवेट हो जाते हैं, बहुत सारे एक्टिवेट हो जाते हैं, ये न्यूक्लियस में आ जाते हैं, तो इसने हर वक्त ट्रांसक्रिप्शन नहीं करवानी. इसने हर वक्त ट्रांसक्रिप्शन नहीं करवानी, क्योंकि ये जब मुसलसल अगर ट्रांसक्रिप्शन करवानी है तो बहुत सारे और भी काम है जो सेल ने करने हैं इंस्टेड ऑफ दिस पाथवे. ठीक है, सो वहां पे इसने तो एक साइड पे इसने बहुत सारे जीन्स को एक्टिवेट करवा दिया है, साथ में ये एक जीन के ट्रांसक्रिप्शन करवाएगा, एंड दैट जीन विल बी IKB अल्फा को भी ये एक्टिवेट करवा देगा. जब IKB अल्फा बनेंगे वो साइटोप्लाज्म में एक्यूमुलेट होंगे, और वो जो है ये इसके एक्चुअली इनहिबिटर है. इन IKB अल्फा ने न्यूक्लियस में आके इसके साथ बाइंड करके इसको इनएक्टिवेट करवा के इसको साइटोप्लाज्म में लाएगा, और इसको ओरिजिनल इनएक्टिव फॉर्म में लेकर आएगा. ठीक है, समझ आ गई है अभी भी कि अभी नहीं आई? दोबारा समझा जी सर. ठीक है, सो दिस गुड दिस नाइस. सो नेगेटिव फीडबैक लूप एज वेल, ये उसका नेगेटिव फीडबैक भी है एक मैकेनिज्म. सो आफ्टर दैट, सो दिस NFKB जिस तरह पहले डिस्कवर किया गया था कि ये केपा जो चेन है एंटीबॉडीज का, ये उसकी तरह है, लेकिन बाद में ये रिकॉग्नाइज किया गया कि NFKB इज अ मास्टर ट्रांसक्रिप्शन रेगुलेशन, और ये 150 मोर देन 150 जीन्स की ट्रांसक्रिप्शन करवाएगा. सो दिस इज मोर इम्पोर्टेंट. और कौन से जीन्स होंगे, इंक्लूडिंग जीन्स फॉर साइटोकाइंस और कीमोकाइंस. तो साइटोकाइंस और कीमोकाइंस को भी ये इंड्यूस करवाएगा, प्रोड्यूस करवाएगा. जब साइटोकाइंस और कीमोकाइंस बनेंगे, ये एक्चुअली करते क्या है, दे अट्रैक्ट अदर इम्यून सेल्स एंड फाइब्रोब्लास्ट टू द साइट ऑफ इन्फेक्शन. सो जहां पे इन्फेक्शन है वहां पे ये कीमोकाइंस और साइटोकाइंस बनाएगा. तो जब साइटोकाइंस और कीमोकाइंस बनेंगे, सो ये क्या करेंगे, ये इंफ्लेमेटरी सेल्स हैं, इम्यून सेल्स हैं, इन्होंने क्या करना है, इन्होंने इनवाइट करना है इम्यून सिस्टम के सेल्स को टुवर्ड्स द इंफेक्शन. सो ये इस तरह इनडायरेक्टली भी रोल प्ले करते हैं. अच्छा, इट आल्सो प्रमोट्स एक्सप्रेशन ऑफ रिसेप्टर प्रोटीन्स. इसने रिसेप्टर प्रोटीन्स को भी बनाना है, उसको प्रमोट करना है, दैट इनेबल्स न्यूट्रोफिल्स के रिसेप्टर्स को भी बनाना है, जिन्होंने क्या करना है, टू माइग्रेट फ्रॉम द ब्लड इनटू द अंडरलाइंग टिश्यूज. सो ताकि न्यूट्रोफिल्स जो है वो ब्लड से अंडरलाइंग टिश्यूज जहां पे इंफेक्शन है, ये वहां पे व्हाइट ब्लड सेल्स को इनवाइट कर सके. थर्ड, इट स्टिमुलेट्स एक्सप्रेशन ऑफ इंड्यूसिबल आइसोफॉर्म ऑफ नाइट्रिक ऑक्साइड्स. सो और नाइट्रिक ऑक्साइड को ये क्यों करेगा, क्योंकि नाइट्रिक विच इज टॉक्सिक टू बैक्टेरियल सेल. लाइक अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो ये नाइट्रिक ऑक्साइड को प्रोड्यूस करेगा. जब नाइट्रिक ऑक्साइड को प्रोड्यूस करेगा तो क्या होगा,
okay, that is toxic to bacteria and several anti-apoptotic proteins. So, bacteria ne kya karna hai? Bacteria ne bahut sare anti-apoptotic proteins jo hai, like ke apoptosis na ho sake. Aap logon ko waise bhi pata hai ke jab infection hoti hai to bahut sare infection mein kya hoga ke wo anti-apoptotic pathways activate ho jati hai. वो एंटी एपोप्टोटिक प्रोटीन इंपोर्ट करते हैं जो पैथोजेंस होते हैं. सो एंटी एपोप्टोटिक क्यों करते हैं? ताकि सेल जो है वो एपोप्टोसिस ना करवा सके, सेल को डेड ना करवा सके और इन्फेक्शन जो है वो बढ़ता रहे. सो वो एंटी एपोप्टोटिक प्रोटीन्स जो है वो ये पाथवे जो है एनएफके पर भी उन एंटी एपोप्टोटिक प्रोटीन को भी किल कर देता है. सो टू प्रिवेंट सेल डेथ. So, ये जब और एंटी एपोप्टोटिक प्रोटीन ने क्या करना है, इन्होंने सेल डेथ को प्रिवेंट करना है. सो इस तरह सेल डेथ हो जाती है. सेल डेथ जब होगी तो इन्फेक्शन ने आगे नहीं बढ़ना फिर, ठीक है. एंड दैट इज नेचुरल प्रोसेस, ठीक है. समझ आ गई इन तीनों पॉइंट्स की? यस सर. ठीक है, दैट्स ग्रेट. सो इसके बाद क्या होता है कि हम इसके ये एक पाथवे एनएफके पर भी इज कंप्लीटेड देयर. अब हम आते हैं टूवर्ड्स अवर बेसिक गोल एंड दैट इज द नॉच रिसेप्टर. नॉच रिसेप्टर के बारे में पढ़ रहे थे कि नॉच रिसेप्टर है क्या. नॉच रिसेप्टर इज अ मोनोमेरिक मेम्ब्रेन प्रोटीन. ये एक मोनोमेरिक मेम्ब्रेन प्रोटीन है, जस्ट लाइक हम पहले इसको देख चुके थे. लाइक अगर हम पहले स्लाइड को देख लें, ये नॉच रिसेप्टर को देख लें, दिस इज अ मोनोमेरिक प्रोटीन नॉच. डेल्टा इसका लिगेंड है और जब डेल्टा अटैच होगा तो इसका जो साइटोप्लाज्मिक जो साइटोसोलिक पोर्शन है ये प्रोटीओलाइज होगा. दिस विल गो इनटू द न्यूक्लियस एंड विल स्टार्ट ट्रांसक्रिप्शन. सो ये नॉच इज एक्चुअली नॉच है क्या? सो नॉच इज ये कहाँ पे प्रोड्यूस होगा? प्रोड्यूस होगा मीन सिंथेसाइज बनेगा कहाँ पे? ये सिंथेसाइज होगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में. ये जब इन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में इसकी सिंथेसिस होती है, इट विल देन बाइंड टू द प्रिजनाइलिन 1. प्रिजनाइलिन 1 इज अ प्रोटीन. इट इज अ मल्टी स्पैनिंग मेम्ब्रेन प्रोटीन. प्रिजनाइलिन 1 इज मल्टी स्पैनिंग मेम्ब्रेन प्रोटीन. सो इट विल बाइंड टू द सिंथेसाइज्ड नॉच प्रोटीन. नॉच के साथ ये जब बाइंड करेगा, द कॉम्प्लेक्स देन ट्रेवल्स फर्स्ट टू द गोल्जी एपरेटस and then on to the plasma membrane. So pehle ye banega kahan pe? This will be synthesized in the endoplasmic reticulum, will bind to the prisinylin 1 and then will travel to the Golgi apparatus and then at last to the plasma membrane. Plasma membrane pe isne express hona hai. Phir in the Golgi mein isne kya karna tha? Notch undergoes a proteolytic cleavage. Wahan pe iski is receptor ki proteolytic cleavage hoti hai जो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर देता है. सो दो पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, लेकिन दोनों पार्ट्स जो हैं वो नॉन कोवेलेंटली अटैच होते हैं. जब डेल्टा अगर मौजूद रही है तो एक्चुअली इसका ये मतलब हुआ कि नॉच प्रोटीन जो साइटोप्लाज्म के ऊपर मौजूद होगा वो उसके दो कंपोनेंट्स होंगे. दोनों कंपोनेंट्स जो हैं वो नॉन कोवेलेंटली अटैच होंगे. उसके बाद क्या होगा कि डेल्टा जब उसके साथ बाइंड करेगा तो उसने दो प्रोटियोलिटिक क्लीवेजेस और करवाने हैं. सो उन दो प्रोटियोलिटिक क्लीवेजेस में सेकंड प्रोटियोलिटिक क्लीवेज जो है वो हाइड्रोफोबिक मेम्ब्रेन स्पेनिंग रीजन जो है नॉच का जो मेम्ब्रेन के अंदर मौजूद है उसको क्लीव करवाएगा बाय कैटलाइज्ड बाय प्रिजनाइलिन 1. तो प्रिजनाइलिन 1 ने सेकंड क्लीवेज करवानी है. फर्स्ट क्लीवेज इस सेकंड क्लीवेज की वजह से क्या होगा कि उसका जो साइटोसोलिक प्रोटीन है वो वहां से रिलीज होगा और न्यूक्लियस के अंदर जाएगा. ये एज अ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर काम करेगा. और फर्स्ट क्लीवेज किस तरह होगी? फर्स्ट क्लीवेज जो है वो भी डिस्कस करते हैं. लेकिन सच सिग्नल इंड्यूस्ड, अब इसके बाद क्या होगा कि जब सिग्नल इंड्यूस्ड रेगुलेटरी इंट्रा मेम्ब्रेन प्रोटियोलिसिस जब होगी also occur, ये सिर्फ और सिर्फ डेल्टा की वजह से नहीं होगी. ये इस तरह भी होगी कि अगर सेल में कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज्यादा हो गया है या अनफोल्डेड प्रोटीन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में ज्यादा हो गए हैं तो भी नॉच रिसेप्टर पाथवे ने एक्टिवेट होना है. नॉच रिसेप्टर ने डिग्रेड होना है और ट्रांसक्रिप्ट और सर्टन जीन्स ने फिर एक्टिव होना है.
अब अगर हम इस डायग्राम को देख लें, डेल्टा शो किया गया है इस ऑरेंज कलर में, आपको अगर पूरा नजर आ रहा है, दिस इज डेल्टा, ठीक है। इसके साथ जो प्रोटीन बाइंड कर रहा है, अगर हम इसको देख लें, ये आपको ग्रे कलर के तीन लाइन शो हो रहे हैं, दिस इज द मेम्ब्रेन ऑफ वन सेल, ये नीचे जो दिखाए गए हैं दिस इज द मेम्ब्रेन ऑफ अनदर सेल, साइटोसोल दोनों के दिखाए गए हैं, दरमियान का जो रीजन है दिस इज एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस, दोनों सेल्स का ये जो एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस है ये दिखाया गया है। एक सेल पे नॉच प्रोटीन जो है, जो रिसेप्टर है वो दिखाया गया है। इस रिसेप्टर के एक्चुअली दो पार्ट हैं और दोनों पार्ट जो हैं वो हाइड्रोफोबिक इंट्रैक्शन के साथ बाइंड है, ये ब्लू कलर में दिखाए गए हैं। इस नॉच पे डेल्टा बाइंडिंग डोमेन मौजूद है, इस डेल्टा बाइंडिंग डोमेन ने नॉच बाइंडिंग डोमेन के साथ बाइंड करना है, जो डेल्टा के का एक सब यूनिट है। ये डेल्टा के साथ जब ये बाइंड करेगा उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो है दो प्रोटीन्स हैं, एक प्रोटीन को हम टेस कहते हैं, दूसरे को प्रेजिनालिन वन कहते हैं। तो सबसे पहले टेस ने एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में जो लिगेंड का पोर्शन है, जो रिसेप्टर का पोर्शन है, उसको प्रोटियोलाइज करना है, और सेकेंड प्रेजिनालिन वन ने सेकेंड क्लीवेज करवानी है। इसकी जब क्लीवेज होगी, आपको थर्ड में शो किया गया है, इसकी क्लीवेज जब होगी तो इसका एक पार्ट जो है वो रिलीज होगा इन द सेल, और सेल के अंदर ये रिलीज होगा और ये फंक्शन करेगा, दिस विल एक्टिवेट एक्टिवेशन ऑफ सर्टेन ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर, इट विल गो इनटू द न्यूक्लियस एंड दिस विल एक्टिवेट ट्रांसक्रिप्शन ऑफ सर्टेन जीन्स। सो लेकिन इस दौरान एक छोटा सा फ्रेगमेंट सेल मेम्ब्रेन के ऊपर रह के आपको नजर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। एक्स्ट्रा सेलुलर जो पार्ट है वो क्लीव हो गया है और डेल्टा फ्री हो गया है, और एक स्मॉल पोर्शन जो है वो साइटोप्लाज्म के ऊपर रह गया है। और यहाँ तक समझ आ गई है, इस डायग्राम की समझ आ गई सर? फिर हम ये बता दें, एक्टिवेशन होती है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर की, ये एक दफा बता दें ये है क्या इरम? सही है, इसमें आपने डेल्टा का जिक्र किया था। जी सही है, ऑरेंज कलर में डेल्टा है। हाँ। और ये जो पर्पल कलर में है ना, ये डेल्टा बाइंडिंग डोमेन है, ठीक है। ये साइटोसोल में है डेल्टा का एक पार्ट, और फिर ये नॉच बाइंडिंग डोमेन थी इनमें, ये एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में, फिर इसके साथ एक टेस था और दूसरा था प्रिजलिन वन सेकेंड स्टेप में रिस्पोंडिंग सेल के अंदर, ठीक है, ठीक है। फिर वो आगे जाके उनकी ब्रेकेज हुई है, एक पार्ट ऊपर रह गया और बाकी जो है वो नीचे चला गया न्यूक्लियस के अंदर। हाँ। और उसने ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर को एक्टिवेट किया। और सर जी मेरा क्वेश्चन ये था कि नॉर्मली ट्रांसक्रिप्शन के लिए भी यही प्रोसीजर होगा कि ये कभी कभी होगा? ये इस पाथवे को एक्टिवेट करने के लिए, ये पाथवे हम पहले देख चुके हैं ना कि ये पाथवे किस उसमें एक्टिवेट होगा, ठीक है। सो ये पाथवे जब एक्टिवेट होगा तो ये उस केस में है, आगे जाके है कि ये क्यों एक्टिवेट होगा, ये पाथवे इसके जब डेल्टा इसके साथ बाइंड करेगा तो ये क्यों एक्टिवेट, ये किस तरह एक्टिवेट होगा, डेल्टा को कौन वो करता होता है। ये नाइबरिंग सेल्स जो हैं ये अक्सर न्यूरॉन्स में होता है, न्यूरॉन्स में क्या होगा कि ये लेटरल जो ग्रोथ है ये इनको इनहिबिट करेगा और सेल जो है एलोंगेटेड सेल्स बनेंगे, जो नर्व सेल्स होते हैं। तो उस केस में ये होगा, आगे जाके डिस्कशन है इस पे, लेकिन इसको समझ लें कि ये होगा किस तरह, डेल्टा और ये जब बाइंड करेंगे तो ये एक्टिवेट होगा और उसकी वजह से टेस ने पहले जो एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन है उसको क्लीव कर देना है, और फिर सेकंड क्लीवेज जो है प्रिजिनालिन वन ने हाइड्रोफोबिक रीजन में करवानी है, और स्मॉल एक पोर्शन है वो सेल मेम्ब्रेन के अंदर रह जाना, ठीक है। ठीक है सर जी, ठीक है। सो ये दो प्रोटियोलिटिक क्लीवेजेस होने हैं। अच्छा, और यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये दो पार्ट जो है, ये वाले ये हाइड्रोफोबिक, ये जो है ये नॉन कोवेरेंटली अटैच होंगे ये दो पार्ट्स, ठीक है। और ये कहाँ पे होंगे, ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बना था ये सिंथेसाइज होगा, उस दौरान ये क्लीवेज वहां पे होगी, और ये दोनों फिर हाइड्रोफोबिक, ये नॉन कोवेरेंटली अटैच होंगे, और ये दो क्लीवेजेस यहाँ पे होंगे, मीन्स टोटल तीन क्लीवेजेस से ये मैच्योर होगा सारा कुछ।
ठीक है। ओके एंड नेक्स्ट, अब ये अगर हम देख लें इस डायग्राम को, ये नॉच को दिखाया गया है लेकिन ये नॉच नहीं है, उसका एक होमोलॉग है, नॉच की तरह एक प्रोटीन है एपीपी, ठीक है। सो एपीपी जो है ये न्यूरोनल प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रोटीन है, न्यूरॉन्स पे होता है और उस ये जो रिसेप्टर है इसका फंक्शन क्या है, ये करेगा, ये किस तरह डिग्रेड होगा, आपको ये जब इस रिसेप्टर के लेफ्ट साइड पे देखें सारा 1 और 2 ब्लैक कलर में दिखाए गए हैं। सो ये इस साइड में भी जा सकता है राइट साइड की तरफ, लेफ्ट साइड की तरफ, और ये राइट साइड की तरफ भी जा सकता है। इसको अगर हम लेफ्ट साइड की तरफ देखें तो इस एपीपी रिसेप्टर के साथ सबसे पहले अल्फा सेक्रिटेज ने बाइंड होना है। अल्फा सेक्रिटेज एक्चुअली टेस प्रोटीन है, पहले भी हम देख चुके हैं ये टेस, सो दिस इज अल्फा सेक्रिटेज। तो ये अल्फा सेक्रिटेज है, अल्फा सेक्रिटेज ने बाइंड करके यहाँ पे क्लीवेज करवानी है। फिर सेकेंड क्लीवेज जो है ये गैमा सेक्रिटेज ने करवानी है। गैमा सेक्रिटेज इज एक्चुअली गैमा सेक्रिटेज इज एक्चुअली प्रिजिनालिन 1। तो इसकी सेकेंड क्लीवेज फिर होगी और फिर उसके बाद क्या होगा कि सेल मेम्ब्रेन के ऊपर एक 26 अमीनो एसिड का रेजिड्यू, जिसके दो पार्ट्स हैं, एक 12 अमीनो एसिड, एक 14 अमीनो एसिड के, ये दो डोमेन्स हैं कंबाइंड टुगेदर, दिस इज अ 26 अमीनो एसिड प्रोटीन, दिस विल रिजाइड ऑन द सेल मेम्ब्रेन। सो ये नॉर्मल एक पाथवे है अगर हम इसको लेफ्ट साइड की तरफ देखें। अगर हम राइट साइड की तरफ देखें सो ये एबनॉर्मल केस है। इसमें क्या होगा कि सबसे पहले अल्फा सेक्रिटेज टेस ने तो क्लीव करना था लेकिन उसकी जगह बीटा सेक्रिटेज ने क्लीव कर दिया है। जब बीटा सेक्रिटेज क्लीव करेगा इंस्टेड ऑफ अल्फा सेक्रिटेज, तो ये जब क्लीवेज होगी उसके बाद अगेन प्रिजिनालिन 1 जो है, मींस ये गेमा सेक्रिटेज है, प्रिजिनालिन 1 ने क्लीवेज करवानी है और ये क्लीवेज करवाएगा। लेकिन इस केस में ये स्मॉल फ्रेगमेंट नहीं बनेगा, इस केस में ये 46 अमीनो एसिड का जो प्रोटीन है वो रिलीज करवाएगा और दैट विल बी प्रेजेंट ऑन द सेल मेम्ब्रेन। सो ये अल्जाइमर डिजीज के अंदर इस तरह होता है कि ये नॉर्मल इंस्टेड ऑफ 26 अमीनो एसिड ऑन द सेल मेम्ब्रेन, 46 अमीनो एसिड का प्रोटीन ये सेल मेम्ब्रेन के ऊपर एक्सप्रेस होना शुरू हो जाते हैं, एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाते हैं और इसको कहते हैं ए बीटा 42। ये अल्जाइमर डिजीज के अंदर है, ये न्यूरोडिग्रेडेशन एक डिजीज है, ठीक है। इसकी समझ आ गई है? यस सर। ठीक है, तो अब इसमें होगा क्या कि प्रिजिनालिन 1, ये प्रिजिनालिन 1 है क्या? Actually, this was first identified as a product of a gene that commonly mutated in patients. ये patient के अंदर ये mutated होते हैं. So in the early onset of autosomal dominant form of Alzheimer's disease, a major pathologic change associated with Alzheimer's disease is accumulation in the brain of amyloid plaques. जो है वो brain में accumulate हो जाते हैं, जहाँ पे क्या होगा aggregates बनेंगे, small peptides 42 residues का, जो जिसको हम ए बीटा 42 कहते होते हैं। इस तरह के पेप्टाइड जो है ये सेल के अंदर अल्जाइमर डिजीज के अंदर ये सेल मेम्ब्रेन के ऊपर एक्सप्रेस होना शुरू हो जाते हैं, बहुत ज्यादा एक्यूमुलेशन होना शुरू हो जाती है और प्लैक्स बनना शुरू हो जाते हैं, न्यूरोनल डिग्रेडेशन होना शुरू हो जाती है। सो दिस पेप्टाइड इज डिराइव्ड by proteolytic cleavage of APP amyloid precursor protein and this is a small protein, surface protein of unknown function. Iska function ka nahi pata, by the way, is receptor ke function ka nahi pata, lekin ye jo hai iski wajah se ye jo APP hai iske function ka nahi pata, lekin iski wajah se Alzheimer disease ke andar इस तरह के 42 न्यूक्लियोटाइड्स, 42 अमीनो एसिड के प्रोटीन एक्युमुलेट होना शुरू हो जाते हैं, लेकिन नॉर्मल केसेस में ये 26 न्यूक्लियोटाइड एंड 26 अमीनो एसिड का जो प्रोटीन है दिस विल बी नॉर्मल। इसके फंक्शन का नहीं पता लेकिन ये नॉर्मल होता है एंड दिस इज नॉन टॉक्सिक एक्चुअली। सो आफ्टर दैट अगर हम इसको देख लें, अगर हम इसको कंक्लूड करें
क्या है कि एपीपी एक्चुअली अंडरगोस क्लीवेज बाय टू पाथवेज, ये दो पाथवेज में इसकी क्लीवेज होगी इन ईच पाथवे, ये हर एक दोनों पाथवे में एक चीज कॉमन है एंड दैट इज द एक्स्ट्रा सेलुलर डोमेन क्लीवेज बाय अल्फा और बीटा सेक्रेटेज, के ये अल्फा या बीटा सेक्रेटेज इसको क्लीव करेगा, ये एक चीज है कि या इसको अल्फा क्लीव करेगा या बीटा करेगा, बीटा करेगा तो देट विल बी एबनॉर्मल, अल्फा करेगा तो देट विल बी नॉर्मल, एंड सेकेंड जो गेमा सेक्रेटेज जो है वो उसको क्लीव करेगा, वो दोनों पाथवे में वही गेमा सेक्रेटेज मौजूद है, उसने इसको क्लीवेज करवानी है सेकेंड क्लीवेज. So then catalyzes a second cleavage at the same intracellular site in both pathways. ये common है दोनों में, presenilin 1 जो है means gamma secretase जो है ये cleavage दोनों pathways के अंदर करेगा, ये चाहे normal है या चाहे जो normal नहीं है. So the pathway is initiated by alpha secretase which involves the same membrane bound. Okay, so ये alpha secretase जो है ये इससे पहले TAS protein जो है ये क्लीवेज करवाएगा अल्फा सेक्रेटेज जिसको कहते हैं. तो टेज है क्या, दैट इज मेम्ब्रेन बाउंड मेटेलो प्रोटीएज, ये मेटेलो प्रोटीएज है और ये मेम्ब्रेन बाउंड होगा और ये क्लीवेज करवाएगा और ये प्रोड्यूस करवाएगा 26 अमीनो एसिड्स जो है ये प्रोड्यूस करवाएगा इन द नॉर्मल केसेस, ठीक है. सो जिसका कोई नुकसान नहीं होता सेल को. तो लेकिन अगर जब म्यूटेशन है, म्यूटेशन में क्या होगा कि इंस्टेड ऑफ 26 46 अमीनो एसिड्स का रेजिड्यू जो है वो प्रोड्यूस होना शुरू हो जाते हैं, प्लेक्स फॉर्मेशन होना शुरू हो जाते हैं और न्यूरॉन्स न्यूरोनल डेथ होना शुरू हो जाते हैं, न्यूरॉन्स मरना शुरू हो जाते हैं, ठीक है. सो न्यूरोनल डेथ के बाद क्या होगा, एंड देट इज इन द अल्जाइमर्स डिजीज. सो ये जो है अब हम सारे पाथवेज कवर कर चुके हैं इन एक्सेप्ट हेजहॉग एंड वेंट रिसेप्टर पाथवेज. यहां तक ठीक है, समझ आ गई है कि हम अभी तक नॉच भी कवर कर yes. कर गए हैं, टीजीएफ बीटा भी, रिसेप्टर टायरोसिन काइनेसेस भी, साइटोसाइन रिसेप्टर साइटोकाइन रिसेप्टर्स भी और जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर्स भी, एंड वी आर लेफ्ट विद हेजहॉग एंड वेंट रिसेप्टर्स.